वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस मां सरस्वती सीनियर सेकेंडरी स्कूल। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी हिंदी। हिंदी में हम लिखेंगे बेटा 3 वर्णों से बने शब्द। 3 वर्णों से बने शब्द देखिए, न म क, नमक, म ट र मटर, र ब ड़ रबड़, प व न पवन, अ म न अमन। ये है 1 2 3 यानी 3 वर्णों से बने शब्द। नमक, मटर, रबड़, पवन, अमन। अब हम नेक्स्ट सब्जेक्ट पे चलते हैं इंग्लिश में। वहां मैं आपको करवाऊंगी साउंड ऑफ ई। इससे पहले मैंने आपको करवाया था साउंड ऑफ ए। साउंड ऑफ ई को लिखते वक्त हम कर्सिव राइटिंग का यूज करेंगे। 1 2 3 लाइंस में पी को बनाएंगे हम कर्सिव राइटिंग के में। देखो ऐसे ऐसे, फिर ऊपर से लिया, फिर ऐसे पी। अब हम ई का साउंड है ना, तो हम ई का यूज करेंगे। पी ई एन, पैन। एम को फिर हम 3 लाइंस में लिखेंगे। एम ई एन, मैन। बी को हम फिर 3 लाइंस में लिखेंगे। बी ई एन, बैन। बी ई एन, बैन। टी ई एन, टैन। एच ई एन, हैंड। आर ई डी, रेड। ये ई का साउंड है, देखो बेटा इसमें ई का यूज हो रहा है ना। देखो साउंड ऑफ ई, पी ई का साउंड आ रहा है, पी ई एन, पैन। एम के साथ ई का साउंड है, एम ई एन, मैन। बी के साथ ई का साउंड है, पी ई एन, बैन। टी के साथ ई का साउंड है, टी ई एन, टैन। ई के साथ एच के साथ ई का साउंड है, एच ई एन, हैंड। आर के साथ ई का साउंड है, आर ई डी, रेड। आर को हम 3 लाइंस में लिखेंगे, ई को 2 लाइंस में लिखेंगे और डी को दोबारा 3 लाइंस में लिखेंगे। आर ई डी, रेड। दैट्स क्लियर। अब नेक्स्ट सब्जेक्ट है मेरा मैथ्स। मैथ्स में करवाऊंगी मैं आपको व्हाट कम्स बिफोर। व्हाट कम्स बिफोर, व्हाट कम्स बिफोर। बिफोर मीन्स पहले, बिफोर मीन्स पहले। 5, what comes before 5? What comes before 5? 4. What comes before 7? 6. What comes before 9? 8. What comes before 12? 11. What comes before 15? 14. What comes before 19? 18. What comes before 24? 23. 23. ठीक है बेटा। अब ये तीनों काम आपको हिंदी की कॉपी में, हिंदी की नोटबुक में हिंदी का काम सुंदर सुंदर राइटिंग में करना है। इंग्लिश की नोटबुक में इंग्लिश का काम सुंदर सुंदर राइटिंग में करना है। और मैथ्स की कॉपी में मैथ्स का होमवर्क सुंदर सुंदर राइटिंग में करना है। और मेरे को ये सब सारा वर्क करके व्हाट्सएप कर दें। ओके।